أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربك الكريم بسم الله الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. कि जिक्र अहमद से सीना सजा है,
ذکر احمد سے سینہ سجا ہے، عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے۔ ذکر احمد سے سینہ سجا ہے، عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے۔ وہ بھی دل کوئی دل ہے جہاں میں، جس میں تصویر طیبہ نہیں ہے۔ وہ بھی دل کوئی دل ہے جہاں میں، جس میں تصویر طیبہ نہیں ہے۔ چاند سورج ستاروں کو دیکھا، خلد منظر نظاروں کو دیکھا۔ چاند سورج ستاروں کو دیکھا، خلد منظر نظاروں کو دیکھا۔ کہ چاند سورج ستاروں کو دیکھا، خلد منظر نظاروں کو دیکھا، خلد منظر نظاروں کو دیکھا۔ لوٹ آئی مگر میری نظریں، کوئی بھی آپ جیسا نہیں ہے۔ ذکر احمد سے سینہ سجا ہے، عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے۔ ہم حسینی ہیں کربل کے شہدا، دل کبھی بھی نہیں ہوتا میلا۔ ہم حسینی ہیں کربل کے شہدا، دل کبھی بھی نہیں ہوتا میلا۔ ہم حسینی ہیں کربل کے شہدا، دل کبھی بھی نہیں ہوتا میلا۔ کفر کی دھمکیوں سے جر ڈرے جو، کفر کی دھمکیوں سے ڈرے جو، عاشقوں کا کلیجہ نہیں ہے۔ ذکر احمد سے سینہ سجا ہے، عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے۔ اور آخری شعر، کاش ہم بھی مدینے کو جاتے، حال دل ان کو رو کر سناتے۔ کاش ہم بھی مدینے کو جاتے، حال دل ان کو رو کر سناتے۔ کاش ہم بھی مدینے کو جاتے، حال دل ان کو رو کر سناتے۔ ہاں حال دل ان کو رو کر سناتے۔ مفلسی سے ہے مجبور جامی، مفلسی سے ہے مجبور جامی، ورنہ جذبہ یہ کس میں نہیں ہے۔ ذکر احمد سے سینہ سجا ہے، عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے۔ وہ بھی دل کوئی دل ہے جہاں میں، جس میں تصویر طیبہ نہیں ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔
वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बरलाने वाला, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बरलाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला, खताकार से दर गुजर करने वाला, बदंदेश के दिल में घर करने वाला, मफासिद का जेरो जबर करने वाला, कबाइल को शीरो शकर करने वाला, उतर कर हिरा से सुए कौम आया, और एक नुस्खे की मियाँ साथ लाया, और एक नुस्खे की मियाँ साथ लाया, वो बिजली का कड़का था या सोते हादी, अरब की जमी जिसने सारी हिला दी, नई एक लगन दिल में सबके लगा दी, एक आवाज में सोती बसती जगा दी, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बरलाने वाला, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला। نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون والذين هم يراءون ويمنعون المعروف صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين। अभी ये अंजुमन दावतुल हक की तरफ से जलसा मुनक़िद हो रहा है और एक यतीम खाने का इफ्तिताह फैज़ कासिम की तरफ से, जो हमारे पास कासिम बद्दी साहब दरगाह के करीब में एक बड़ा इदारा चलता है, वहाँ पर होने जाना। अल्लाह का लख लख शुक्र एहसान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे शहर को दीनी खिदमात के अतबार से
एक आला मकाम अता फरमाया। यहाँ दीनी इदारे और इसी तरीके से असरी इदारे, कॉलेजेस, हाई स्कूल जितने हैं, शायद ही किसी और दूसरे शहर में, हमारे इलाके में, बल्कि महाराष्ट्र में शायद ही हो। ये अल्लाह का बहुत बड़ा खुसूसी इनाम है और इस शहर की ये खुसूसियत है, और ये शुरू से रही है। इस सरजमीन से बड़ी बड़ी शख्सियात निस्बत रखती है, और इस शहर में हमेशा शहर के गली कुचों में जो है अहले इल्म, अहले फ़न, शोरा, उदबा, मुसन्निफीन, मुअल्लिफीन और औलियाउल्लाह, बुजुर्गान दीन इस शहर में हमेशा से आबाद रहे हैं। और आज भी अगर आप इसके शहर के अंदर और अतराफ में अगर घूमेंगे तो आप देखेंगे कि वह देर ज़मीन आराम कर रहे हैं। खैर, दीनी इदारे तो यहाँ कायम थे, लेकिन यतीम खाने के नाम से हमारे पास कोई ऐसा कोई इदारा नहीं था। अब ये एक शाही मस्जिद में चलता है यतीम खाना, लेकिन एक वो महदूद अंदाज में और महदूद वसाइल के अतबार से वो ज़्यादा बड़े अंदाज में नहीं है। ये एक बहुत अच्छा इकदाम है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको शर्फ़ कबूलियत से नवाजे। और यह वक्त की आवाज़ थी और एक ज़रूरत थी जिसकी तकमील हमारे इन लोगों ने करने का इरादा किया। और एक बात ज़हन में रखे कि यतीम खाना ये एक ऐसी ज़रूरत है कि इसमें यतीमों को ठहराया जाएगा और दूसरे उनको इल्म दीन से नवाजा जाएगा। यतीमों के बूदोबाश का इंतज़ाम करना, रहने और खाने का इंतज़ाम करना, ये एक मुस्तकिल इबादत है, और फिर उनको तालीम और तरबियत से आरास्ता और पैरास्ता करना, ये एक मुस्तकिल इबादती पहलू लिए हुए हैं। तो ये यतीम खाना सिर्फ जो है यतीमों के रिहायशी का इसमें नज़्म नहीं होगा, बल्कि उलूम शरिया, कुरान और हदीस से उनको आरास्ता और पैरास्ता किया जाएगा। तो इस वजह से इस यतीम खाने की जो है बड़ी फजीलत है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन लोगों को इखलास से एक साथ काम करने की तौफीक अता फरमाए। इससे बड़ी हमारी दीनी ज़रूरत पूरी होगी। अभी मैंने जो आपके सामने एक सूरत तिलावत की, उसमें इसी का तज़किरा है, अराइतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या उस शख्स को तुमने नहीं देखा कि जो दीन को झुठलाता है। अब तकज़ीब दीन, दीन को झुठलाने का क्या मतलब जो है, एक तो माना मुफस्सिरीन ने ये जिक्र किए कि भाई यौम दीन को झुठलाता है, कि कोई दीन है, कोई ऐसा मरहला नहीं आएगा कि उसमें इंसान को अपने आमाल का जो है बदला दिया जाएगा, यानी आखिरत के तसव्वुर ही उसके जहन में नहीं। ऐसे शख्स को आपने नहीं देखा। एक दूसरे मुफस्सिर ने कहा कि वो दीन ही को झुठलाता है, सिरे से दीन ही का मुनकिर है, कि उसके पास दीन का तसव्वुर ही नहीं। बस दुनिया में इंसान आया और आने के बाद अब कमा लेगा, खा लेगा और बस मसला ख़त्म। जो भी वो करेगा उसका कोई जो है पूछ बाज जो है उसके जो है बाजपुर्स नहीं होगी, और उसको कोई हिसाब किताब से जो है वास्ता नहीं पड़ेगा। तो एक तो हिसाब किताब से वास्ता न पड़ना, एक दूसरी है कि सिरे से दीन का इनकार करना। ये दोनों माना तकज़ीब दीन के हैं। तो कहा वो शख्स के जो दीन को झुठलाए उनको नहीं देगा, और फिर उसके आमाल को जिक्र किया।
الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين, وہ کہ جو یتیموں کو دھتکارے, یتیموں کو قریب لانے کے بجائے یتیموں کو دھتکارے. ظاہر سی بات ہے کہ یتیم کے ساتھ ویسے بھی جو ہے کسی بھی مذہب کا آدمی ہو, انسانیت کے ناطے یتیموں کو سینے سے لگاتا ہے, یتیموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے, لیکن کوئی شخص یتیموں کے ساتھ اچھا برتاؤ نہ کرے بلکہ ان کو دھتکارے اور ان کو پسے پوچھ ڈالے اور ان کو حقارت کی نگاہ سے دیکھے اور ان کے حقوق ادا نہ کرے, تو ایسا شخص جو ہے وہ تکذیب دین کرنے والا ہے, دین کو جھٹلانے والا ہے. ولا یحض علی طعام المسکین, اب ولا یحض اور نہیں ابھارتا ہے مسکینوں کے کھانے کے لیے. اب ابھارنے کا سب سے پہلے ولا یحض نفسہ علی طعام المسکین, کہ اپنے آپ کو ابھارتا نہیں مسکینوں کے نظم کرنے اور کھانے کے نظم کرنے پر, ایک چیز. دوسری چیز کہ ولا یحض غیرہ علی طعام المسکین, کہ اپنے علاوہ دوسروں کو بھی ابھارتا نہیں. اب ذرا تصور کرو, ایک تو یہ کہ بذات خود کوئی عمل نہ کرنا, وہ بھی ایک بہت جو ہے بڑا خطرناک عمل ہے, لیکن یہاں پر یہ ذکر کیا جا رہا ہے کہ بھائی خود عمل نہ کریں, بات الگ ہے, لیکن دوسروں کو بھی نہیں کہتا. کہ بعض مرتبہ آدمی ہے کہ بہت سی چیزیں بذات خود کچھ نہیں کرتا, لیکن بیٹھے بیٹھے جو ہے اپنے متعلقین کو اور اپنے دوست احباب کو اور اپنے تعلق والوں کو اور اپنے سے جن کے جو ہے جہاں اس کے اثرات ہیں ان لوگوں کو بہت سے کارِ خیر کی ترغیب دیتا ہے, کارِ خیر کی طرف بلاتا ہے. تو ولا یحض علی طعام المسکین, کے مساکین کے کھانے کا نظم اور ان کو کھانے کھلانا اور ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا, ایک تو خود عمل کرے اور دوسرے دوسروں کو ابھارے. تو ولا یحض علی طعام المسکین, تو اب یہ دو صفتیں اس شخص کے ذکر کی گئی کہ جو دین کو جھٹلاتا ہے, تکذیب دین کرتا ہے. اب ذرا تصور کرو کہ دین کو جھٹلانا یہ کتنی خطرناک چیز ہے, لیکن دو چیزیں اس کی علامت بتلائی گئی ہیں کہ یتیموں کو دھکے دینا, یتیموں کی ضرورت کو پورا نہ کرنا, اور مساکین پر جو ہے دوسروں کو مساکین کے کھانے اور نظم کرنے پر نہ ابھارنا. یہ دو چیزیں بطور علامت ذکر کی ہیں مکذب دین, کہ دین کو جھٹلانے والے ایسے افراد ہیں. تو خیر کہنے کا مقصد یہ ہے دوستو, ذرا تصور کیجئے کہ مسلم معاشرے میں یہ دو چیزیں آج کل عام طور پر دیکھنے میں آتی ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ یتیموں کے ساتھ جو برتاؤ آج ہم لوگوں کا ہے وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, اور یتیم آپ سے تعلق رکھتا ہو نہ تعلق رکھتا ہو, آپ سے جو ہے اس کا جو ہے تعارف ہو نہ ہو, بس یہ پتہ چل جائے کہ بھئی ایک یتیم ہے, ایک ایسا شخص ہے کہ جس کے سر پر سے اس کے والد کے سر پر سرپرستی جو ہے ختم ہو چکی ہے, والد کا انتقال ہوا یتیم, تو اب اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, یہ جو ہے دین کے ماننے والے اور دین کا جو ہے عمل کرنے والوں کا شیوا ہے. سمجھے نہیں سمجھے, اب یہ ایک موضوع ایسا ہے اس پر بہت تفصیل سے بات کی جا سکتی ہے. مولانا تشریف لائے ہوئے ہیں, انشاءاللہ مولانا تفصیل سے بات کریں گے. یہ تو ایک مختصر سا چیز میں نے آپ کے سامنے جو ہے بطور جو ہے ایک قرآنی آیت سے جو ہے اس کا تشریح ذکر کر دی, اور اس کے بعد والا جو عمل ہے دوستو مختصراً وہ بھی ذہن میں رکھیے. فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ, اور ہلاکت ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے. ذرا ذہن میں رکھیں کہ نماز پڑھنے والوں کے لیے ویل ذکر کیا جا رہا ہے. ویل کے معنی ہلاکت, مفسرین کے دو قول کے اعتبار سے ویل کے معنی ہلاکت, یا ویل کے لیے ویل کے معنی دوزخ کی ایک وادی ہے کہ جس کو ویل کہتے ہیں. تو کہا کہ ایسے نماز پڑھنے والوں کے لیے ہلاکت ہے, الذین ساہون, کہ جو اپنی نماز سے غفلت برتتے ہیں. دیکھا ہے کہ بھی نماز بہت ہزاروں سے لوگ پڑھ رہے ہیں لیکن نہ رکوع کر
ख्याल, न सजदे का ख्याल, अल्लाह अकबर कहें और बस गायब हो गए। जिस्म तो मौजूद है लेकिन दिलो दिमाग के अतबार से गायब है। तो फ़ैलुल मुसल्लीन, ऐसे नमाजियों के लिए हलाकत है। अल्लज़ीन साहून वल्लज़ीन हुम युराऊन, ये जो अपनी नमाज से गफलत बरतते और रियाकारी करते। नमाज ऐसी जगह पढ़ी जाए कि जहाँ से जो है, अब दो किस्म की नमाजें, फ़राइज़ तो यकीनन आप मसाजिद में पढ़ेंगे, फ़राइज़ तो यकीनन आप दिखावे के साथ पढ़ेंगे। तो ज़हन में रखें जितने फ़र्ज़ अमल है उनको तो आप बता के करेंगे। ज़कात है, आप बतलाएंगे कि भाई मैं इतनी ज़कात निकालता हूँ ताकि और लोगों को भी तरगीब हो। नमाज आप मस्जिद में आके पढ़ेंगे फ़र्ज नमाज, लेकिन नवाफिल जो है वो आप तन्हाई में पढ़ेंगे। नवाफिल की फजीलत तन्हाई में पढ़ने की है। तो कहा कि वो लोग के जो रियाकारी और जो है अपनी नमाज से गफलत बरतते हैं, वैल उनके लिए हलाकत है। और उसके बाद एक अजीब चीज़ जिक्र की गई है, वो मुझे जिक्र कर दी। فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ يَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، ये يَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، इसकी तफसीर पर मुहतसिन ने लिखा कि जो बर्ताव की चीज़ें हैं वो एक दूसरे को नहीं देते। यानी ये माशरे का एक ऐसा पहलू है दोस्तों, इसको ज़रा अच्छे से समझ लें। बहुत से लोग कहते हैं कि भाई कुरान में माशरत का तस्करा बहुत कम है, कुरान में माशरत का तस्करा बहुत ज़्यादा है। ये जो रहन सहन से जो दीन ताल्लुक़ रखता है, जो मसाइल ताल्लुक़ रखते हैं, उसका तस्करा बहुत ज़्यादा है। वल्लज़ीन यमनऊन अलमाऊन, के जो बरतने की चीज़ें हैं, आपका पड़ोसी है उसको बेचारे को जो है, अब जो है उसके घर में जो है आग का नज़्म नहीं है, अब वो आपके पास आया कि भाई ज़रा माचिस दे दें, रात का वक्त है, माचिस उसके पास नहीं है। अब आप उसको कहने लगे कि भाई ठीक है माचिस नहीं है, समझे नहीं सकते, मामूली सी चीज़ माचिस, समझे, उससे आप अपने पड़ोसी की ज़रूरत पूरी ना करें। कहाँ माउन, ऐसे लोगों के लिए भी हलाकत है। अब इसमें आप नज़र कीजिए, मामूली चीज़ें, ये तो एक मिसाल है माचिस की। हम जो है नमक नहीं है, बस मरतबा ऐसा रहता है कि अभी खाना पक रहा है और नमक ख़त्म हो गया, रात का वक्त है, नमक मिलेगा नहीं, अब आप उसकी ज़रूरत पूरी ना करें, तो ये माउन, तो ऐसे लोगों के लिए भी हलाकत है। तो दोस्तों जहन में रखें, एक तो वो नमाजी, अब ज़रा जहन ये करें कि कुरान की इस्तेलाह में नमाजी हम लोग नहीं बन सकते। कुरान की इस्तेलाह में वो नमाजी कि जिसकी नमाज मुकम्मल है लेकिन वो अपनी नमाज से गाफिल है। उसूल ज़ाब्ते के अतबार से बिल्कुल सही नमाज पढ़ रहा है लेकिन नमाज से गाफिल है, नमाज में रियाकारी का जो है करता है, समझे नहीं, गाफिल भी है रियाकारी भी करता है, और बरतने की जो चीज़ें हैं वो अपने दूसरों को नहीं देता है, ऐसे लोगों के लिए हलाकत है। तो खैर, कहने का वहाँ असल ये दोस्तों कि ये जो इकदाम हमारे दावतुल हक वालों ने यतीम खाने के क़ियाम का किया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको कबूल फरमाए। और ये एक हमारे जो है दी जो है शहर की नहीं, पूरे इलाके की दीनी ज़रूरत है, इससे इंशाल्लाह ये दीनी ज़रूरत पूरी होगी। और जो है उनकी ज़रूरियात के साथ तालीम का भी नज़्म है, ये जो है सोने पे सुहागा है। अब जितने भी यतीम बच्चे अगर आपकी निगाह में हैं, और बच्चियाँ दोनों का नज़्म है, बच्चे और बच्चियाँ वहाँ पर आप भेजें और उनका इंशाल्लाह क़ियाम का भी नज़्म होगा और उनके तालीम और तरबियत का भी नज़्म होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें जो है समझ अता फ़रमाए, कभी भी बातों पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन अम्मा बाद। فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد لئن شكرتم لزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد। قابل عزت تكريم آپ کے اس نشست کے صدر محترم و مقرر خصوصی حضرت
पीर तरीक़त अमीन शरीयत हज़रत मौलाना मोहम्मद उमर महफूज रहमानी दामद बरकातुहुम सेक्रेटरी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, हमारे मराठवाड़ा के अमीर शरीयत हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद मुईज़ुद्दीन साहब कासमी दामद बरकातुहुम, हज़रत मौलाना अब्दुल रशीद नदवी मदवी मदनी दामद बरकातुहुम और हज़रत मौलाना महफूज रहमान साहब फारूक़ी दामद बरकातुहुम, जमी उलमाए किराम मोहतरम बुज़ुर्गों अज़ीज़ भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आज हम तमाम के लिए बहुत ही खुशी और मसरत की घड़ी है कि इदारे दावत हक़ की निगरानी में हम एक ऐसा यतीम खाना जिसमें बच्चों की परवरिश, वो बच्चे जो वलदुज़्ज़िना कहलाते हैं या वो छोटे बच्चे जिनके माँ और बाप कोई नहीं है, उनको इंशाअल्लाह इदारे दावतुल हक़ के ज़िम्मेदारान ने ये फ़ैसला किया है कि हम उनकी परवरिश भी करेंगे और जो बड़े बच्चे परवरिश के साथ उनको दीनी और असरी दोनों तालीम और दीनी और असरी तालीम के साथ तरबियत और मुख्तलिफ फ़नून जैसे कि सिलाई मशीन, कंप्यूटर, और कोशिश ये की जाएगी कि इनको आला से आला तालीम दिलाई जाए। इसके लिए आप तमाम भाइयों से, उलमाए किराम से, अकाबिर उलमाए किराम से सबसे मैं ये दरख्वास्त करता हूँ कि दुआ फरमाएँ कि अल्लाह ताला हमें इसके अंदर कामयाबी अता फरमाए। जैसे अभी मुफ्ती साहब ने दरख्वास्त की तो मैं ये दरख्वास्त करूँ, बहुत आसान है, मस्जिद के अइमा है, उलमा है, अपने रिश्तेदार है, अपने महल्ले वाले, अपने शहर में, अपनी मुलाकात में आपके पास जो भी ऐसा बच्चा नज़र आए या बच्ची नज़र आए, बच्ची आए तो सलाहुल बनात में पड़ेगी और बच्चा रहेगा जामिया फैज़ कासिम में रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह इदारे दावतुल हक़ 2016 के आखिरी महीने में दिसंबर में इसकी बुनियाद रखी गई। आज अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ शोबे इसके चढ़ रहे हैं, उसकी मुख्तसर सी कारगुजारी और ज़ाहिर के उलमाए किराम, अकाबिर उलमाए किराम और शह का करीम तबका यहाँ है, उनके लिए भी कुछ बातें मैं हाज़िर ख़िदमत करूँगा। इरफान एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी औरंगाबाद एक रजिस्टर्ड चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, इसी के ज़ेर निगरान इदारे दावतुल हक़ वो मजलिस आमिला के मशवरों और ताउन के ज़रिए 2016 से उम्मत के तमाम तबक़ात, मर्द औरत और बच्चे में कुरान मजीद, माँ तजवीद, बुनियादी दीनी व असरी तालीम और अखलाकी तालीम को आम करने में मसरूफ़ है। साथ ही इदारे के तहत मदारिस में तलबा व तालिबात को मुख्तलिफ हुनर भी सिखाए जाते हैं ताकि आने वाली नस्ल दीन व दुनिया दोनों एतबार से कामयाब हो। अल्हम्दुलिल्लाह मुखलिसीन व आवीन के ताउन और दुआओं और मेहनत व जस्तजू के सबब इदारा अपने मकासिद में दिन ब दिन तरक्की की राह पर गामजन है और तलबा व तालिबात की बड़ी तादाद मुख्तलिफ इलाकों में इदारे दावतुल हक़ से जुड़कर हुसूल इल्म में लगी हुई है। अल्लाह ताला से दुआ है कि मुखलिसीन व मुआविनीन के तमाम ताउन मेहनतों और जस्तजू को कबूल फरमाए, उन्हें दीन की सरबुलंदी और उम्मत के हक़ में खैर कसीर का ज़रिया बनाए और इदारे को मज़ीद तरक्या अता फरमाए, आमीन। इदारे दावत हक के ज़रिए जारी खिदमात, सबसे पहले दीनियात मुनज़्ज़म मकातिब। इदारे दावत हक के ज़ेर एहतमाम शहर औरंगाबाद और अतराफ के अज़ला जालना, बुल्डाना, जलगाँव, नासिक और अहमदनगर में मुनज़्ज़म मकातिब की मेहनत हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह इदारे दावतुल हक़ की सरपरस्ती में 182 मकातिब चल रहे हैं और उनमें 16,580 तलबा व तालिबात इल्म दीन हासिल कर रहे हैं। बंजर बस्तियों में मेहनत, हमारे शहर औरंगाबाद, शहर जालना ज़िला, औरंगाबाद ज़िला, इसमें हमने बस्तियों का जायज़ा लिया तो छोटी छोटी बस्तियाँ जहाँ 10-15 मुसलमानों के मकान हैं, ज़िले औरंगाबाद और अतराफ में ऐसी बहुत सी बस्तियाँ हैं जिनमें मुस्लिम मकानात की तादाद बहुत कम है
और इन बस्तियों पर मेहनत ना होने की वजह से वहाँ के मुसलमान कुफ्र इर्तदाद का शिकार हो रहे हैं। उन बस्तियों में बच्चों और हर उम्र के मर्दों और खुसूसन औरतों पर तवज्जो दी जा रही है। अल्हम्दुलिल्लाह 35 मकामात पर मकातिब का निज़ाम शुरू हो चुका है और वहाँ इदारे की जानिब से कुछ उनको वजीफ़ा भी दिया जाता है। तीसरी चीज़ दाइया और मोमिना कोर्स। आप सभी जानते हैं कि हालात किस कदर इस वक्त ख़तरनाक है। हमारी बेटियाँ हमारी बहनें गैरों के साथ शादियाँ कर रही है, उसी लिए हमने कोशिश की है मर्द पढ़ा फर्द पढ़ा खातून पढ़ी ख़ानदान पढ़ा। मौजूदा ज़माने में दिन ब दिन हमारा समाज माशरती और अखलाकी बुराइयों में धंसता चला जा रहा है, जिसकी वजह से बेहयाई उरियानियत और बेदीनी आम होती जा रही है। हत्ता के मुस्लिम लड़के और लड़कियां गैर मुस्लिमों से शादियां करके मुर्तद हो रहे हैं। इसी के सद्देबाब के लिए शहर औरंगाबाद व अतराफ़ के मुख्तलिफ इलाक़ों में ख़वातीन के जुज़वक़्ती मकातिब दाइया और मोमिना कोर्स, जहाँ तरबियत याफ्ता मौलिमात के ज़रिए से तालीम और तरबियत का नज़्म किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह चिश्तिया कॉलोनी, बायजीपुरा, रहमानिया कॉलोनी, आरिफ कॉलोनी, मिसरवाड़ी और ऐसे 22 जगह पर शहर में मस्तूरात के दीनी मकातिब चढ़े हैं, जहाँ बड़ी तालिबात और बड़ी उम्र के शादीशुदा मस्तूरात के लिए दीनी तालीम का नज़्म किया गया है। मदरसे इस्लाहुल बनात, इस्लाह कौम आपको मंजूर है अगर बच्चों से पहले माओं को तालीम दीजिए। शहर औरंगाबाद में दाइया और मोमिना कोर्स की कामयाबी के बाद इस बात की शदीद ज़रूरत महसूस हुई कि उम्मत मुस्लिमा में लड़कियों और ख़वातीन की आला दीनी असरी तालीम के लिए ऐसा इदारा कायम किया जाए जहाँ तालिबात मा क़याम ताम की सहूलत के साथ एक सुई से मुख्तलिफ़ फ़नून उलूम फ़नून और दीनी व असरी तालीम में महारत पैदा कर सके। इसी मकसद के लिए मिटमिटा इलाके में सरोज स्कूल के पास मदरसे इस्लाहुल बनात कायम किया गया, जहाँ शोबे हिफ्ज अल्हम्दुलिल्लाह 10 तालिबात हिफ्ज कर रही है। आलिमियत अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि चहरुम अरबी तक अल्हम्दुलिल्लाह क्लासें चढ़ी है और चहरुम अरबी में भी 11 तालिबात हैं। दाइया और मोमिना कोर्स मासरी तालीम यानी तालिबात के लिए हमारे पास दीनी और असरी दोनों किस्म की तालीमात है। सुबह से 1 बजे तक दीनी तालीम होती है, फिर 2:30 से 5 तक स्कूल की तालीम होती है। अल्हम्दुलिल्लाह 9 मुअल्लिमात और 4 टीचर, वो भी लेडीज़, उनके लिए उनके हर बच्ची के लिए पलंग बिस्तर मदरसे की तरफ से दिया गया है। सफाई कपड़े धोने का नज़्म खादिमा के ज़रिए से, पकाने वाली निगरानी करने वाली पढ़ाने वाली तरबियत करने वाली तमाम ही मस्तूरात हैं। मुकम्मल शरई पर्दे के साथ अल्हम्दुलिल्लाह आज 108 तालिबात मदरसे में मौजूद है और आमद और रफ्ते के साथ ये जुमला 247 तालिबात आज के दिन की हाज़िरी बता रहा हूँ। मदरसे अहमदिया अली बनात ये गैर क़ैमती इदारा है, रहीमा मस्जिद के अंडर ग्राउंड के अंदर एक अहमदिया लील बनात के नाम से इदारा, जहाँ 4 मौलिमा अपने तकरीबन 108 मस्तूरात और तालिबात के लिए तालीम है। वहाँ भी इस्लाहुल बनात में भी और यहाँ भी मेहंदी क्लास, सिलाई मशीन क्लास और कंप्यूटर नज़्म किया गया है। जामिया फैज़ कासिम एक ऐसा इदारा था, कोई दौर हो कोई अंजुमन ये शिआर अपना कदीम है, कोई दौर हो कोई अंजुमन ये शिआर अपना कदीम है, जहाँ रोशनी की कमी मिली वहीं एक चिराग जला दिया। ये इलाका आप सभी जानते हैं कि एक तरफ काजीनियत का दौर है और ऐसा दौर कि जहाँ बहुत मुश्किलों से बहुत यानी गरीब लोग रहते हैं, वहाँ हमने जामिया फैज़ कासिम को और इस हालात को ख़ासतौर से लॉकडाउन के बाद जो महसूस किया कि हमारे छोटे और बेवाओं के जो बच्चे हैं आज शहर में जिधर आप नज़र डालेंगे आपको बुरकाली, रोड पे देखो तो भीख मांग रही, मस्जिदों के सामने देखो तो भीख मांग रही है, उनके बच्चों का कोई पुरसान हाल नहीं, कोई सरपरस्त नहीं, छोटे छोटे बच्चे नशा कर रहे हैं। लिहाजा इदारे दावत के ज़िम्मेदारों ने यह तय किया कि इन मासूम और नन्हे मुन्ने बच्चों की परवरिश के साथ इन्हें दीनी और असरी आला तालीम दिलाना है। लिहाजा अल्हम्दुलिल्लाह उसी का आज उसी की नशिस्त और उसी की आज ये मजलिस है जो जिसमें हजरत तशरीफ लाए हैं। तो ये इदारे दावत हलक के काम, इसी के साथ मैं आपको बतला दूं कि इदारे दावत हलक मज़ीद और मुख्तलिफ रिफाई काम भी करता है, जैसे और दीनी काम में भी दावत
हमारे गैर मुस्लिम भाइयों में जो दावत का निज़ाम है, हज़रत मौलाना कलीम साहब सिद्दीकी मद्दज़िल्लाह अली के ज़रिए से, दामद बरकातुम के ज़रिए से, अल्हम्दुलिल्लाह शहर के चार सेंटर है और चारों फ़ाल हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हम तमाम को भी इसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए। इसी के साथ मेरे भाइयों, ये तो मुख्तसर था। अब मैं आज ये जो उलमाए किराम बैठे हैं और सब जिम्मेदार हजरात है, लिहाजा और थोड़ा वक्त लेके चंद बातें आपके गोशो गुजार करना चाहता हूँ। रज़ा इलाही को मलहूज रखते हुए ये उलमाए किराम, यकीन जानिए मैं कुरान से साबित कर सकता हूँ कि मैं और आप आलिम बने नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक तआला ने हमारा इंतखाब किया है। उसी को आइए, रज़ा इलाही को मलहूज रखते हुए बंदगान खुदा और नौ निहालान उम्मत को तसीह कुरान और ज़ुरियात दीन की तालीम देना ऐन सादत है। अगर मौलिम का जज्बा लिल्लाहियत के साथ खिदमत दीन हो, ना कि हुसूल रिस्क और माशी मजबूरी हो, तो कायनात में इससे बड़ी कोई खिदमत नहीं कि कलाम इलाही और इल्म नबवी को पढ़ाना या पढ़ाया और सीखा और सिखाया जाए। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। बातिल तहरीकों की ईमान सोज आंधियों, मादी तूफ़ानों के बिलाखेज थपेड़ों के पुरफितन दौर में उम्मत के दीन व ईमान की हिफाजत करना फारिगीन मदरसा के हर फर्द की जिम्मेदारी है, इसलिए कि हम ही किताब सुन्नत के पासबान और मीरास नबी के अमीन हैं। अहलुल्लाह और उल्मा की जिम्मेदारियों का तज़किरा करते हुए कुरान गोया है, वर्रबानियूना वल अहबार बिमस्तुहफिज़ू मिन किताबिल्लाही व कानू अलैही शुहदा। अहलुल्लाह और उल्मा किताबुल्लाह के निगहबान हैं और उसका उन्होंने इकरार किया। गोया हमें मोर्चा संभाल कर बातिल शिकारियों की कमीन गाहों में चौकस रखा गया। खुदा ना खास्ता हम अगर चूक गए तो दुनिया दनी के हवा परस्तों ने ऐसा जाल बुन रखा है कि हमारे लिए खुद अपनी औलादों का ईमान व इस्लाम बचाना मुश्किल है। खुदा ना खास्ता हमने इस अमानत को बहिफाजत उम्मत तक पहुंचाने में बेइतनाई से काम लिया तो रोज़े महशर हमें जवाबदेह होना पड़ेगा। इसलिए हामिल इल्म नबुव्वत होना कोई इत्तेफाकी अम्र नहीं, बल्कि किताब सुन्नत के विरासत के लिए हम जैसे कमज़ोरों का खुदाई इंतखाब है, इरशाद इलाही है। सुम्मा औरसनल किताब अल्लज़ीन इस्तफ़ैना मिन इबादिना। फिर हमने किताबुल्लाह का वारिस अपने उन बंदों को बनाया जिनका हमने खुद इंतखाब किया, और इंतखाब खुदावंदी उन्हीं का होता है जिनके अंदर अमानत उठाने की सकत और उसे बंदगान खुदा तक पहुंचाने की सलाहियत होती है। आज हम सभी जानते हैं कि इस जालिम हुकूमत और ये जो निसाब जो तैयार किया जा रहा है उस पर एक थोड़ी सी नज़र, एक दो मिनट में इंशाल्लाह मैं बात ख़त्म करूँगा, फिर इंशाल्लाह हजरत की बात होगी। दौरे हाजिर के असरी निसाब में रामायण का तारुफ तो मौजूद है, लेकिन मालिक हकीकी रब्बुल इज़्ज़त और उसकी किताब का कोई तज़किरा नहीं। जहाँ मौहूम अवतारों से मुतारफ तो कराया गया, लेकिन उलुल अज़्म अंबिया व रसूल और खातमुल अंबिया की पाकीज़ा ज़िंदगी का कोई गोशा नहीं। जहाँ गीता और सीता के अहवाल तो है, लेकिन खतीजा व आयशा की अदीमुल मिसाल ज़िंदगी का कोई खाना नहीं। जहाँ गैर मुसद्दिका किस्से और कहानियाँ तो मौजूद है, लेकिन क़िस्से कुरान और हदीस की इबरतें और नसीहतें सहाबा और असलाफ के वाक़ियात की कोई झलक नहीं। दीन व ईमान और वतन की हिफाजत करते हुए जान जाने अफरीक के सुपुर्द कर दी उन हकीकी मुजाहिदीन ने, आज़ादी ने जिस कदर अपने खून की कुर्बानियाँ दी, दूसरी सारी कौमों ने मिलकर इतना पसीना भी नहीं बहाया। निसाब में इन मुजाहिदीन ने आज़ादी की किसी को हवा तक नहीं लगने दी। मौजूदा सिलेबस में कुफ्र व शिर्क तो है, तौहीद व ईमान नहीं, बिदात व खुराफात तो है, अखलाक व सुन्नत की सिफात नहीं, गैर इस्लामी कल्चर और तहजीब तो है,
पाकिदार इस्लामी तहजीब तमद्दुन नहीं, जहाँ नाजायज़ और हराम की तरगीब तो है लेकिन पाक और हलाल से तनफ़ुर, जहाँ कथाएँ और श्लोक तो है क़ाल अल्लाह क़ाल रसूल नहीं, जहाँ खुदा से बागियाना मिजाज तो है इताअत और फरमाबरदारी का जज्बा नहीं। ऐसा महसूस होता है कि इस रुए ज़मीन पर खुदा लम यज़ल की हुक्मरानी नहीं बल्कि बातिल हवा परस्तों का हुक्म चलता है। इन खतरात से उम्मत को आगाह करना और तबाही के दलदल से निकालना और वारिसीन इल्म नबुव्वत का अव्वलीन फरीज़ा है कि इन हालात में भी हम पर लाजिम नहीं कि हम हर शहर और गांव की मसाजिद और हर महल्ले में ठी और ठिकाने बनाकर 99% स्कूल और कॉलेज के हवाले हुई उम्मत के अफराद को अल्लाह और रसूल का भरपूर तारुफ कराएँ, कुरान व हदीस की तालीम से रूशनास कराएँ, नबी अखलाक व सुन्नत की तालीम दे, इस्लामी तहजीब व तमद्दुन से बाखबर करे, हलाल व हराम जायज़ व नाजायज में जायज़ व नाजायज में तमीज़ पैदा करे, उनके अकायद और ईमान को दुरुस्त करे, उन्हें खातम अम्बिया की सीरत व अखलाक की तरबियत दे, उन्हें इल्म हो कि खुलफाए राशिदीन और सहाबा के क्या हालात व सिफात और कारनामे हैं, उन्हें खबर हो कि महाजरीन और अंसार किन सिफात के हामिलीन का नाम है, वो ये भी जानते हो कि अइम्मा व मुहद्दिसीन क्या खिदमात है, और उन्हें कुछ ना कुछ तारीख़ इस्लाम से वाकफियत और मुक्तदर सलातीन इस्लाम के कारनामों की भी खबर हो, और दुश्मन इस्लाम की जानिब से अहले ईमान व इस्लाम पर की जाने वाली तनकीदों का दानदार शिकन जवाब देने की ताकत और हिम्मत और उसका इल्म है। ये चंद बातें थी जो आपके सामने रखा। आखिर में आप तमाम हजरात से दरख्वास्त है कि बिरादरान इस्लाम, चूँकि ख़वातीन की तालीम और तरबियत तो उनके क़याम व ताम का नज़्म और रहने सहने के दिगर इंतज़ाम नहायत तवज्जो तलब और हसासियत के मुतकाज़ी है, इसलिए मज़ीद बेहतरी के लिए और भी ज़मीन तामीरात मौलिमात की क़यामगाहें मतबख डाइनिंग हॉल और वाल कंपाउंड वगैरह की सख्त ज़रूरत है। इदारे के ज़िम्मेदारान और उसकी तकमील में लगे हुए हैं। आप हजरात से भी अपने मरहूमीन के साल सवाब के लिए खुसूसी तवज्जो की दरख्वास्त है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जल्द अज जल्द इन तामीरात को मुकम्मल फरमाए। ये इदारे दावत की मुख्तसर सी रिपोर्ट थी। अल्लाह ताला हम तमाम को इखलास के साथ काम करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम।